हेलो दोस्तों, एक मरतबा फिर नई आयुर्वेदिक दवाखाना आपके लिए एक बहुत ही शानदार तोहफा लेके हाजिर है। आज का दोस्तों जो हमारे नुस्खा है ये है खांसी के लिए। जी हाँ, खांसी सूखी हो या हो बलगमी, बहुत ही शानदार नुस्खा है। दोनों खांसी पर अमल करता है और इस नुस्खे को 2-3 दिन के इस्तेमाल से खांसी ख़त्म हो जाती है। कितनी ही पुरानी क्यों ना हो और कम उम्र को हो या ज़्यादा उम्र के लोगों को हो, कैसे भी उम्र के लोगों को हो, छोटों को बड़ों को, सब के लिए ये नुस्खा है और बहुत ही कारगर नुस्खा है खांसी के लिए। आइए, कौन कौन सी चीज़ें इसमें डाली जाएंगी ये हम आपको बताए देते हैं। बड़ी आसानी से ये आपको किसी भी पंसारी के पास मिल जाएगा। काकड़ा संघी ये आपको लेना है 50 ग्राम। शकरतिफाल ये भी आपको 50 ग्राम। संजबील ये भी आपको 50 ग्राम। पीपलामोल ये भी आपको 50 ग्राम। मुलैठी ये भी आपको 50 ग्राम। सबको बारीक पीसकर खालिस शहद में मिलाना है। बारीक पीसकर खालिस शहद में थोड़ा सा एक आधा चम्मच पाउडर बड़ी उम्र के लिए और छोटी उम्र के लोगों को लिए आधे का आधा चम्मच पाउडर खालिस शहद के साथ, 1 चम्मच खालिस शहद के साथ में इस्तेमाल कराएं और चावल वगैरह से और दही वगैरह से और किसी भी खट्टी चीज़ों से परहेज़ कराएं। बहुत ही जल्द इजाफा होगा। और दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक करते रहे, सब्सक्राइब करते रहे ताकि वीडियोस आप तक जल्द अज जल्द पहुंचते रहा करें। धन्यवाद।